मेरे यहाँ तो भी उस बारिश हो रही है, अंधेरा छा देती है। सुबह के 8 बज रहे हैं और अभी अंधेरा छा, मैं लाइट जलाती हूँ। ऊपर देखो कैसे अंधेरा, देखो बरसात हो रही, अभी लाइट जलाते देखो, भी लाइट जलाई, भीगे जा रहे हम तो। बाहर चल रहे, बाहर में रहा देखो तो पता है हवा भी चल रही बहुत सी। ये देखिए बाहर को नजर तो तेज बारिश हो रही, देखिए हवा देखिए कैसे हवा चल रही, और ऐसा कपड़ा अपना उड़े जा रहा है। खूब बारिश हुई, इतना इतना सुहावना मौसम हो गया है, क्या बताएं। और सुहावना मौसम और अच्छा लग रहा है, ऐसा मौसम लग रहा है, और सुहावना मौसम हो गया, मज़ा आ रहा है देखने में। तो ये सब मनाने टाइम जा रहा है, पता है ना, हवा के चक्कर में अंधेरा पड़ा पूरे में, हवा के चक्कर में है। अरे भैया कैसे पड़ रहा है, वीडियो भी मैं बनाता हूँ। बहुत तेज़ बारिश हो रही है, बहुत एकदम काला, हर जगह मैंने लाइट खोलने पड़ी, लाइट आ भी नहीं रही है। तो बताओ और सब लोगों का कैसा मौसम है, मुझे लगता है ऐसे ही सबके यहाँ मौसम चल रहा होगा। एकदम अचानक सुबह एकदम काला बादल छा गया और बारिश होने लगी बहुत तेज़ से। पता है ना, जबकि गैलरी में यहाँ खड़े हम दरवाजे, मेरे को पानी आ रहा है इतना, हवा की वजह से ना पूरा पानी उड़ उड़ के आ रहा है। मैंने कहा आपको मौसम दिखाते हैं, बहुत सुहावना कहते हैं। तुमने काजल लगाया दिन में रात हो गई, वही कहानी है। तो गए सारे नज़ारे, क्या बात हो गई। तुमने काजल लगाया दिन में रात हो गई, वैसे याद रात हो गई है। जय भगवान जी की। गर्मी बहुत, पूरे भीग गए, सारे भीग गए। मोबाइल को दूर रख रहे हैं, मोबाइल गीला हो जाएगा मेरा। जी भगवान, मेरी सासू माँ तो कहाँ बैठी घूमते चली जा रही, बरसात चक्कर में पहले आंगन में बैठी थी, अब बैठी बैठी अब कहाँ चली गई, देखा अब कहाँ चली गई, वो देखो उधर बैठी जाएगी बरसात चक्कर में। मेरी मम्मी इधर बैठी, मम्मी मेरी कमरे के अंदर बैठी जाएगी इतनी बरसात चक्कर में। कमरे में बैठ खसकते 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 यहाँ खसकते खसकते कमरा में घुस के बैठ नहीं जाएगा। देखो क्या कह रही हैं आप, वो है ऐसे ही बताओ, बरसात हो रही है, हमें दिखाई नहीं है, आप बात करो। और इसमें मेघा परम सुहाई, अच्छा खासा सुबह पोंछा लगाया था, सुबह झाड़ू पोछा किया था, देखा कर दिया सब। राधे राधे, चलते हैं बरसात में, पूरा गीला गीला हो गया भाई। अब मैं अपने खाना के बाद में पूजा पाठ करूँगी, सुबह 4 बज गई और काम से फुर्सत हो चुकी हूँ, बस पूजा करूँगी मेरे को। राधे राधे, जय श्री कृष्ण, जय श्री राम, जय श्री राम।